डेयरी फार्म का काम कितना कठिन है। हालत खराब हो गया ठंडी में। दोस्तों, ठंडी में जो काम हो रहा है तो हो रहा है, पर दूध का बर्तन धोने में हालत हो जा रहा है। पानी छूटे करंट लग जाता है शरीर में। आप लोग के साथ भी हो रहा है तो कमेंट करके बताइए। राधे राधे दोस्तों, आज मैं डेयरी फार्म स्टार्ट करने का 365 दिन चैलेंज का 265वां दिन है। दोस्तों, गर्मी बरसात नहीं पता चला, पर ठंडी में पता लग रहा है।